अचानक आसमान से शार्क की बारिश होने लगी। आसमान से तरह तरह की शार्क उतर आई। उनकी आवाज की रक्षा के लिए पूरी दुनिया में शार्क को मारने का जुनून छा गया। लोग हथियार लेकर शार्क से जान से लड़ने को तैयार हो गए। कुछ ने अंधाधुंध मशीन गन चलाई, कुछ ने डंडों से शार्क के मुंह में वार किया और कुछ ऐसे बाप बेटे बिल्ली चूहे का खेल खेलने लगे। पानी की तोपों में पेट्रोल भरकर शार्क को जलाने लगे। सबसे बुरा हाल तब हुआ जब कोई घर के अंदर भागा और ऊंची एड़ी वाली सैंडल पहनी। एक औरत ने उसे लात मारकर मार डाला। एक बूढ़े आदमी ने तो मानो एक स्क्रॉल की नकल करते हुए एक के बाद एक इलेक्ट्रिक रोलर चालू कर दिए और उन्हें शार्क को मारने के लिए फेंक दिया। इस अफरा तफरी में शार्क तुरंत मर गई, लेकिन उन्हें क्या पता था कि असली तबाही अभी बाकी थी, क्योंकि अब जो चीज आसमान से उतरने वाली थी उसके सामने ये सारी शार्कें भी छोटी पड़ने वाली थी। और अगर आप जानना चाहते हो कि आगे क्या हुआ तो पार्ट 2 जरूर कमेंट करना।